পশ্চিম মেদিনীপুরের চন্দ্রকোনা রোডে বিজেপির সদস্য সংগ্রহ অভিযানে নামলেন বিজেপির দিলীপ ঘোষ পশ্চিম মেদিনীপুর জেলার গর্বেতা এক দুই ও তিন নম্বর ব্লকে অনুষ্ঠিত হল বিজেপির সদস্য সংগ্রহ অভিযান আর সেই অভিযানে অংশগ্রহণ করে বিজেপি নেতা দিলীপ ঘোষ তিনি বললেন বিজেপির নিজস্ব সংবিধান মেনে প্রতি ছ বছর ছাড়া আমাদের সদস্য সংগ্রহ অভিযান শুরু হয় এবারও তার অন্যথা হয়নি এদিন তিনি গর্বেতা তিন নম্বর ব্লকের চন্দ্রকোনা রোডে যান দেখা করেন আলু বীজ মার্কেটে সকল ব্যবসায়ী ও চাষীদের সঙ্গে কথা বললেন পথ মানুষদের সঙ্গে সকলকে আবেদন করলেন বিজেপির সদস্য সংগ্রহ অভিযানে যোগ দিয়ে বিজেপির সদস্য হতে ঘুরে দেখলেন গর্বেতা দু নম্বর ব্লকের গোয়ালত বাজারও এদিন বাংলাদেশের ঘটনা নিয়েও মন্তব্য করেছেন তিনি उसको पहले भी आए हैं लोग और उनके लिए क्या किया है भारतीय जनता पार्टी ने उनको नागरिकता देने के लिए सी ए कानून पारित किया है और ममता बनर्जी उसको विरोध कर रही है सी ए लागू नहीं होने दे रही है तो उधर से जब हिंदू आ रहे हैं उनको नागरिक नागरिक नहीं देगी और मुसलमान और रोहिंगा आएंगे तो उनको वोटर बना करके उसका वोट वोट ले लेगी ये तो देश के खिलाफ ही है आतंकवादी आ रहे हैं उसके लिए बना देंगी लेकिन जो शरणार्थी हिंदू है जो पीड़ित होकर आ रहे हैं उसको जगह नहीं देती है क्या मतलब है इसमें इसके खिलाफ भाजपा कोई आंदोलन करेगा बुरा आंदोलन कर रहे हैं आगे भी करेगा उत्तर प्रदेश में आप कृषक आंदोलन हो रहा है इसके बारे में आपका क्या रहा है कृषक आंदोलन पहले भी हुआ है सरकार किसान लोगों का जो भी डिमांड है उसको पूरा कर रही है कानून उनके हित से ला, हित में लाए थे लेकिन किसान तो भड़क गए दूसरे काम में चले गए नुकसान उन्हीं का हुआ है आगे भी मोदी सरकार बीज खाद किसान के लिए दूसरा सुविधा घर में चावल दाल सब पहुंचाने की व्यवस्था करती है बांग्लादेश में इसकोन का जो प्रमुख है उसका बेलबण्ड खारिज हो गया है इसके लिए आपका तैयार आई जिस देश में सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश देश छोड़ भाग जाते हैं जिस देश के प्राइम मिनिस्टर देश छोड़कर भाग जाते हैं वहाँ न्याय नहीं हो सकता है सामान्य जनता क्या करेगी इसलिए उसका बांग्लादेश की भविष्य अंधेरे में है कुछ थोड़ी मुठ्ठी भर लोग जो पागल है जो टेररिस्ट है जो मौलवादी है इनके हाथ में देश चला गया है सरकार नहीं है इसलिए वहाँ के लोगों की है उस देश की सत्यानाश हो रही है आगे चल करके जो हमारे हिंदू हैं लोग उनके ऊपर तो पीड़न हो ही रहा है लेकिन उन्होंने इस देश के लिए खून दिया पसीना दिया देश को स्वतंत्र किया बांग्लादेश बनाया आज उन्हीं का ऊपर अत्याचार हो रहा है तो उसका अभी नतीजा भुगतना पड़ेगा बांग्लादेश को ठीक है মা বাসন্তী হোটেল অ্যান্ড রেস্টুরেন্ট নারায়ণগঞ্জ পশ্চিম মেদিনীপুর আমাদের এখানে সকাল দুপুর ও রাত্রিকালীন আহারের সুব্যবস্থা রয়েছে সকালে টিফিনে পাবেন পরোটা আলু মুলি পরোটা দুপুরে খাবারে পাবেন সবজি ভাত খাসি ও মুরগির মাংস ইলিশ মাছের ভাপা তেল ঝাল চিংড়ির মালাইকারি কাতলা মাছের ভাপা এছাড়াও মশালা কোল্ড ড্রিঙ্কস আইসক্রিম রাতের খাবারে পেয়ে যাবেন তাওয়া রুটি তন্দুরি রুটি তড়কা চিকেন তন্দুরি চানা মশালা চিকেন বাটার মশালা প্রভৃতি সুলভ মূল্যে পরিচ্ছন্ন খাবারের একটাই ঠিকানা মা বাসন্তী হোটেল অ্যান্ড রেস্টুরেন্ট ভোক্তাপোল নারায়ণগঞ্জ পশ্চিম মেদিনীপুর বিশেষ দ্রষ্টব্য আমাদের এখানে সকল অনুষ্ঠানের খাবারের অর্ডার নেওয়া হয় এখানে পেয়ে যাবেন মা বাসন্তী মিষ্টান্ন ভান্ডার থেকে বিভিন্ন মিষ্টি অনুষ্ঠানের জন্য মিষ্টি পাওয়া যায় এছাড়াও কেক নামি দামি কোম্পানির চকলেট পেতে চলে আসুন আমাদের দোকানে যোগাযোগ নাইন সেভেন থ্রি টু ফাইভ ফোর থ্রি টু ফোর ফাইভ